हाय एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। और आज आप जानेंगे हिक्कप्स के बारे में, यानी हिचकी। हमें हिचकी क्यों आती है, आइए जानते हैं आज इस वीडियो में कि हिचकी क्यों आती है और क्या है इसके कारण, और इलाज बिल्कुल हिंदी में। तो बने रहें हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल क्लिनिकल डॉक्टर.NX के साथ। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। हिक्कप्स, हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन यानी प्रतिवर्ती क्रिया है जो हमारे एब्डोमेन में डायफ्राम की मसल्स का कंस्ट्रक्शन इरेगुलर हो जाने से हमें हिक्कप्स यानी हिचकी आती है। ज़्यादातर केसेस में ये 1, 2 या 4 बार होती है, लेकिन कभी कभी ये लगातार 1-2 घंटे या इससे भी ज़्यादा बार हो सकती है। अब जानते हैं इसके कारण क्या होते हैं। कॉजेस यानी कारण: अल्कोहलिज्म या अत्यधिक कार्बोनेटेड फ्लूइड का सेवन करना, ओवर डाइट यानी अधिक भोजन करना, खाना जल्दी खा लेना, स्पाइसी फूड का ज़्यादा सेवन करना, अत्यधिक तनाव या उत्तेजना अथवा स्मोकिंग आदि हो सकते हैं। इसके अलावा कई बार गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल कंडीशन खराब होना, कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज होना, ट्यूमर या इन्फेक्शन जिससे संक्रमण, किसी नर्व का डैमेज होना। कई बार हिचकी कुछ दवाओं का सेवन करने से भी आने लगती हैं। ट्रीटमेंट: कुछ मिनट में की हिचकियाँ स्वतः ही ठीक हो जाती हैं, परंतु लगातार हिचकी आने पर इसका इलाज करवाना चाहिए। इसके लिए घरेलू उपचार निम्नलिखित हैं, जैसे ठंडा पानी पीना चाहिए अथवा ठंडा पानी के गरारे करने चाहिए, या फिर बर्फ का टुकड़ा मुंह में डालकर चूसना चाहिए, जिससे माइंड डिस्टर्ब होगा और हिचकियाँ बंद हो जाएंगी। ठंडे पानी को आगे की ओर झुककर पीना चाहिए। नंबर 2, गहरी सांस लें और सांस को रोककर मुंह व नाक से बाहर सांस ना मिलने पाए, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से माइंड डिस्टर्ब होगा और हिचकी आना बंद हो जाएंगे। 3 से 4 बार ऐसा कर सकते हैं। नंबर 3 पर 1 चम्मच शुगर मुंह में लें, 1 गिलास पानी के साथ इसे गटक जाएं। वेगस नर्व स्टिमुलेट हो जाती है, जिससे हिक्कप्स बंद हो जाती हैं। अगर घरेलू उपायों से आराम ना मिले तो एलोपैथिक मेडिसिन दी जानी चाहिए। नंबर 1 है सिरप मेडिकैन जेल, एनेस्थेटिक विद एंटासिड सस्पेंशन। इसका सिरप कुछ इस तरीके से होता है, 1 दिन में 3 से 4 बार दिया जा सकता है। इसके अलावा आप टैबलेट्स भी दे सकते हैं। नंबर 2 टैबलेट ड्रोटिन DS, ड्रोटाबेरिन 80 mg होती है इसमें। ये टैबलेट सुबह और शाम दी जा सकती है ताकि हिक्कप्स की वजह से पेट में तकलीफ ना हो। इसके अलावा कुछ मेडिसिन और भी दे सकते हैं अगर कोई और सिम्टम्स दिखें जो इस प्रकार हैं। मसल्स रिलैक्टेंस के रूप में नंबर 3 टैबलेट लियोफेन 10, वैक्लोफेन 10 mg। ये टैबलेट सुबह और शाम दे सकते हैं। अगर इन सभी मेडिसिन से आराम ना मिले तो नंबर 1 पे इंजेक्शन ड्रोटिन यानी ड्रोटावेरिन हाइड्रोक्लोराइड 40 mg होता है। ये इंजेक्शन 2 ml मांसपेशी में लगाया जा सकता है। नंबर 2 इंजेक्शन मेगाटिल यानी क्लोरोप्रोमेजिन 50 mg होता है। 2 ml इंजेक्शन मांसपेशी में लगाया जा सकता है। इसके साथ ही टैबलेट क्लोजिन यानी क्लोरोपेरामेजिन 50 mg, ये टैबलेट सुबह शाम दी जा सकती है। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। डिस्क्लेमर पढ़ के जाना है। डिस्क्लेमर: इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी एकदम सही है, लेकिन मैं फिर भी आपको सुझाव देना चाहूँगा कि आपके पर्सनल डॉक्टर की सलाह से, प्रिस्क्रिप्शन से ही कोई भी मेडिसिन को लें। ये चैनल सिर्फ आपको जानकारी प्रदान करने के लिए बनाया गया है तथा स्टडी के बाद एवं प्रैक्टिस के लिए बनाया गया है। जनरल मेडिकल प्रैक्टिस डॉक्टर नाजिम अंसारी, BSc नर्सिंग BA MS। धन्यवाद करना चाहता हूँ मेरी वीडियो को देखने के लिए। कृपया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर भी करें। हमारी वीडियो को लाइक करें।